सो गाइस जस्ट अभी अभी मुझे कॉल आया है कि हमारे पर्दे आ चुके हैं। अमेज़ोन से पार्सल आ रहा है। दो चार पर्दे मंगाए हैं मैंने, जो हम चार के चार इधर लगेंगे, दो साइड में। वो लगा के हम देखेंगे कि कैसा लग रहा है। और बेड का सीन ऐसा है, अभी श्राद्ध चल रहे हैं तो अंदर ही जाएगा। और अंदर वाले के लिए ब्लू कलर के पर्दे मंगाए हैं। ब्लू वाले पता नहीं कब आएंगे, बट वाइट आज ही आ रहे हैं, तो आने वाला होगा भाई बस। गाइस हमारे पर्दे आ चुके हैं और ये हैं हमारे दो दो चार चार वाइट पर्दे। अब हम इनकी अनबॉक्सिंग करेंगे। एलेक्सा स्टॉप। अब हम इनकी अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कि कहीं ओके यहाँ से फटा हुआ, पर कोई बात नहीं। देखते हैं इसमें कैसे पर्दे हैं। वैसे तो वाइट मंगाए मैंने। सो गाइज लेट्स कट इट आउट। और एक बार मैं इसका माइक भी चालू कर लेता हूँ, बाई चांस कभी ऐसा हो जाए कि मेरी आवाज़ ऊपर नीचे हो, तो अब बिल्कुल भी नहीं होगी। और रेडी, सो लेट्स कट इट आउट गाइज। एक्साइटमेंट ऑन अनदर लेवल, क्योंकि घर की एक एक छोटी छोटी जो चीज़ें आ रही हैं उसमें मुझे काफ़ी मज़ा आ रहा है। और ये पर्दे 899 मीन्स 900 के हैं। ये लंबे तो नहीं है ना अंदर से? ओके, तो हमें खोल के देखने पड़ेंगे। फुल एकदम ब्लैकआउट कर्टेन है ये, लगते से एकदम अंधेरा कर देंगे। देखते हैं इनको। अंदर से तो गंदे नहीं है ना, बाहर से हैं तो बाहर से चल जाएंगे, अंदर से साफ़ होना चाहिए भाई। मैं अपने हाथ भी पोंछ लेता हूँ भाई साहब, सफ़ेद है। अब इतनी सफाई रखनी, पता नहीं मैंने वाइट क्यों मंगाए फिर। बट यार वाइट हर किसी के साथ कॉम्बिनेशन में चले जाते हैं ना। ओके चल, इतना तो चलता है। ओके सो कपड़ा काफ़ी अच्छा है इनका, कपड़ा ख़राब नहीं बोलूँगा मैं। एंड ओके ये 7 मीटर लंबे हैं और भाई साहब बहुत प्यारे हैं। चलो दूसरा वाला खोलते हैं, उसमें भी सेम ही है वैसे तो, बट लेट्स सी। उसके बाद मैं रूम भी दिखाऊंगा आप लोग को कि कैसा लगता है रूम में आने के बाद। सेकंड पीस सेम डिट्टो, वाइट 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 गर्ल ब्लैक माई फ्यूचर डार्क। गंदे हैं क्या? थोड़ा सा गंदा तो है यार, ऐसे नहीं बोलूँगा गंदा नहीं है, गंदा तो है थोड़ा सा है, बट पर है। कोई बात नहीं यार, इतना तो चलता है। सो गाइज़ ये है पर्दे। अब इन्हें हम खुद लगाएंगे। अब उसके लिए मुझे स्टूल चुराना पड़ेगा लिफ्ट से, यहाँ पे लगाएंगे और देखेंगे कि आखिर कैसा लग रहा है। वाइट हाउस जैसा लगेगा ये कसम से। और थोड़ा मैसी है चीज़ें, क्योंकि अभी टेबल वेबल ले नहीं सकते श्राद्ध की वजह से। सो ऐसी छोटी मोटी चीज़ें तो ले लेते हैं। तो गाइज़ पर्दे लगाएंगे अब। तो गाइज़ मैं जा रहा हूँ स्टूल चुराने, ठीक है। अगर मिल जाता है तो देखते हैं, क्योंकि करना कुछ नहीं है, लिफ्ट बुलानी है। लिफ्ट के अंदर ही स्टूल होता है। देखते हैं दोनों में से किस में है मेंटेनेंस का काम चालू। दादा स्टूल है क्या आपके पास? स्टूल इसे तो आने में बहुत टाइम लग जाएगा। इस वाली में भी होता है, लेट्स चेक, देखते हैं। ड्रम ले जाऊँ क्या अंदर? जल्दी लग जाएंगे, पर गंदा है। चलो भाई, तो गाइस प्लान सक्सेसफुल रहा। इसे चोरी बोलते हैं वैसे तो, बट काम करके वापस दे देंगे ना भाई। ये तो हम स्टूल
थोड़ी देर के लिए चुरा के लाने में सक्सेसफुल रहे हैं। आराम से आराम से। ओके, तो अब हम लगाएंगे हमारे पर्दे। It was at this moment that he knew. He fucked up. ये वाला हमने गलत लगा दिया। इस वाले को किसे लगाना पड़ेगा? A few years later. तो गाइस फाइनली पर्दे लग चुके हैं और इतना ब्लैकआउट नहीं कर रहे हैं, बट ठीक है, अच्छे लग रहे हैं। इतने में इतना ही मिलता है। तो गाइस अगर वीडियो पसंद आई हुई हो और आपको समझ गया हो कि मैंने कितनी मेहनत से पर्दे लगाए हैं, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। मन करे तो कर भी देना, पर खुश होके जाओ और कमेंट ज़रूर करना यार पर्दे कैसे लग रहे हैं तुम्हें। ठीक है, मुझे तो सही लग रहे हैं। फ़िलहाल इस चीज़ को इग्नोर करना क्योंकि अभी कुछ आया नहीं है शराब की वजह से। सो बाय बाय गाइस, टाटा।